जय जगन्नाथ सांग मैंने मु स्वागत करछि मोरा गोटे नुआ वीडियो को। आशा करछि आपण माने समस्ते खुशी रे थिबे। हम भी बहुत खुशी रे अच्छु। तो आरिशा पिठा प्राय तो सब लोग करि पारंतिनी। तो आज ठार जमा भी डरंतुनी। मते भी आरिशा पिठा बनेबा को जमा डर लागेनी काहेकि ना आरिशा पिठार सब ट्रिक और टिप्स मते जणा। तो मु आशा करछि आपण माने ए वीडियो को आरंभ रू पूरा शेष पर्यंत देखंतु। तो आपण माने भी प्रथम थर पे पूरा 100% परफेक्ट आरिशा पिठा तैयार करि परिबे। तो आज मु गुड़ रे आरिशा पिठा तैयार करिबी। तो आशा करछि यदि वीडियो टी आपण मानकु भलो लागे तो आम चैनल को टिके लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देबे। तो चलंतु एबे पिठा करिबा। तो हाँ जदि आपण माने अरुआ चावल को 2 किलो नहीं तो गुड़ 1 किलो नेबे। जेतिकी चूना तार अधा गुड़ नबाक पड़िबो। चावल को भल्ले पूरा 7 ରୁ 8 घंटा पर्यंत भेदेकी रखिया पे पड़िबो। तो आप मैंने गुड़ करें मुझे पानी दे देछि। पानी देले भी चलिबो। तो अल्प परिमाण देबे टिके अल्प देछि। तो गुड़ आरिशा पिठार आमर प्राय तो जो धला राशि को पक्का जाए टे भल देखा जाए धला राशि पक्का जाए। तो मो पाखे धला राशि नाही मु कला जीरा पकाउछि। तो राशिटा आसले आखि को भल देखा जिवो किंतु कला जीराटा पाटी को भल लागिवो। तो मुझे गुजराती पकई देछि। तो मुझे टिके गुड़र पाग है कि नहीं देखुली किसी भी टिके बिल्कुल भी है नहीं। तो गुड़र पाग हाँपाई से पूरा चॉकलेट भाया हाथ को अठाड़िया लगे तापर जानवे जे पाग पूरा हो जाइए। तो तापर देखु मुझे देखुची तो देखु पूरा यही भाया पागटा हवा दरकार। तापर आमर पिठाटा पूरा भलसे हम ना भांगी जीव आरिशा पिठा ना भांगी जीव। तो ये आरिशा पिठा को समस्त कहीं करें जानते ना। तो ये गुड़र पाग जो ठीक न कले ताहले पिठा भांगी जीव आ किछि भी करि परिबोनी। तापर जो चूना पकई सारे जो जंतुणटा हम ताको भी लक्ष्य करेंगे जमी बेसी पाणिचिया हेनी कि बेसी चिकटा हेनी ठीक ठाक हम ना जो पिठाटा आपण मैंने छाणीबे से तार भांगी जीव सेटा को भी लक्ष्य करके चेक करके भल भाव करने पड़ो। जदि ठीक ठाक न करि परिबे तो गुड़ नष्ट हम चूना नष्ट हम तेल ही नष्ट हम सब नष्ट हो। तो आरिशा पिठाटा को टिके देखी चाहिए करने पड़े। तो देखो पूरा ये जंतुणटा पूरा यही टाइप रहा पड़ो ताहले जाकि पिठाटा भल हेबो। देखो मु करुछि मो माँ दारे इंडिया पाकिस्तान पिठा कर देछि गोटे छोट गोटे बड़ सब करती। तो देखो मु पूरा ठीक ठाक पिठा करछि बोली पिठाटा भांगुनी। तो यदि ठीक ठाक न हैला ताले भांगी जीवो पिठाटा। तो आज वीडियोटी यदि आपण मानक भल लगी थाई आम चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देबे। तो हाँ काली रज तो आपण मानक समस्त को एडवांस हैप्पी रज। तो रोची टाटा।